चलो ये आ गए अपने तो ब्लॉग बनाते हो रैपिडो वाले भैया। मेरी गाड़ी से पता नहीं क्यों कुछ दिनों से यहाँ से लीकेज हो रहा है पेट्रोल का। ये शायद आप लोग को दिख रहा होगा, ये देखो, ये भी ये कोई दिक्कत नहीं सर। आपका एक और ऑर्डर आ गया। हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग? आई होप कि सब अच्छे होंगे। मेरी बाइक का इंजन का काम कराने के बाद लगभग अभी मेरी गाड़ी 1000 किलोमीटर चल गई है। और उसके अलावा अभी एक नई प्रॉब्लम फिर से आ गई है। देखो मैं आप लोग को दिखाता हूँ। वो प्रॉब्लम है ये, मेरी गाड़ी से पता नहीं क्यों कुछ दिनों से यहाँ से लीकेज हो रहा है पेट्रोल का। ये शायद आप लोग को दिख रहा होगा, ये देखो पेट्रोल लीक कर रहा है। शायद अब पता नहीं मुझे टंकी फट गई है या कुछ और हो गया है। ये देखो, तो ये एक नई झंझट सामने आ गई है। बाइक को अपन चलते हैं, बाकी बातें अपन रास्ते में करेंगे। मैं निकल चुका हूँ बाइक को लेके, और थोड़ा सा बाइक अभी रिस्की है क्योंकि यार पेट्रोल लीक हो रहा है। अगर स्पार्किंग हुई तो रिस्क भी हो सकता है। गाड़ी को करते हैं बंद और अंदर। ये अपन आ गए अंदर। कहाँ से भैया? ये भी ये गाड़ी किस नाम से? गाड़ी किस नाम से? युवराज सिंह। यहाँ पे तो भाई बाइक डाल दी बनने, शाम को मिलेगी। तो चलिए शाम को आते हैं। अब फ़िलहाल मैं करूँगा एक रैपिडो बुक और उससे जाऊँगा वापस घर। चलो ये आ गए अपने तो ब्लॉग बनाते हो रैपिडो वाले भैया। तो अपन चलेंगे वापस से घर। सुनिए ना, मैं भी ना, हाँ मैंने भी कल मैंने थोड़ा सर्च वगैरह किया यूट्यूब चैनल के बारे में। अच्छा, मैं भी ब्लॉग बनाना चालू करने वाला हूँ। अरे बिल्कुल बिल्कुल बनाइए। ये हेलमेट आपको कितने का आएगा? हेलमेट तो ऐसे ही मार्केट से लिया था मैंने। फिर भी कितने का आएगा? ये आपको मिल जाएगा वही 1500 रुपये के अप्रॉक्स आसपास। मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा हूँ। अच्छा, मैं भी काफ़ी टाइम हो गया चला रहा हूँ। हाँ। सोच रहा था कि एक बार, क्योंकि मैं दिन भर में तकरीबन 20 राइड करता हूँ। अच्छा, दिन भर में आपकी 20 राइड हो जाती है? 25 राइड होती हैं। अच्छा, तो क्या है, सब्सक्राइबर भी बन जाएंगे मेरे, थोड़ा चैनल भी ग्रो हो बिल्कुल जाएगा। बिल्कुल। वगैरह मैं सर्च कर रहा हूँ। अच्छा, खाली टाइम मुझे रात को ही मिलता है क्योंकि मैं तकरीबन 12 बजे फ्री हो पाता हूँ। हाँ तो हाँ। मैं ज़्यादा टाइम नहीं दे पा रहा हूँ इसमें। अच्छा, लेकिन ऐसे यूट्यूब में सर्च करके कि बिगनर के लिए कैसा क्या रहेगा, हाँ। तो कैसे करना चाहिए। अरे कुछ नहीं भैया, क्या है, बस मोबाइल लगा भी वो नहीं है ना, तो अभी गोप्रो की ज़रूरत नहीं है। मोबाइल से भी आप कर सकते हो। एक हेलमेट बस ले लो जिसका मोबाइल लगा सको। हाँ, मोबाइल लगाओ, बस चालू कर दो, माइक रहते ही आपके पास। घूमते हिलते हैं, कुछ ना कुछ अच्छा रिकॉर्ड होते ही रहता है, बात करते रहो। हाँ, वही तो होती है मोटो ब्लॉगिंग। हाँ। लेकिन मैं थोड़ा सा ऐसे यूट्यूब वगैरह में सर्च कर रहा हूँ, वो चैनल पे स्ट्राइक वगैरह आ जाती, तो क्योंकि मैं उतना ज़्यादा मतलब एजुकेटेड नहीं हूँ इसके नहीं, बारे में। अरे देखिए, यूट्यूब चैनल के लिए एजुकेशन ही चाहिए। उसके लिए चाहिए बस क्या, आप कहीं से ना कॉपीराइट, बस म्यूज़िक का रहता है, वो भी आपको बता दूंगा कहाँ से म्यूज़िक उठानी है। अच्छा, वो दूसरों का वीडियो डालो अपने चैनल में, तब जाके स्ट्राइक पड़ती है। या फिर वो म्यूज़िक का या कुछ ऐसा कंटेंट आपका सब कुछ खुद ओरिजिनल का खुद का बनाया होगा, कभी स्ट्राइक नहीं पड़ेगी। ओके। नहीं, पहले हेलमेट की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी फुल साइज़, क्योंकि इस पर आपका ओपन वाला है, तो इस पर जगह नहीं रहती है हेलमेट माउंट करने की। मुझे उन्होंने यही बोला कि आप सबसे पहले एक हेलमेट ले लीजिए। हाँ, वो अपना मोबाइल सेटअप के लिए सामने का। हाँ हाँ, तो वो आपके लिए बेस्ट रहेगा। बस वही सबसे बेस्ट है। क्या लोकल में आपको रहना है तो उससे बेस्ट कुछ है नहीं।
आखिर मेहनत तो कर ही रहे हैं, थोड़ा बहुत हाँ, मेहनत। अब जब घूम रहे हैं तो मोबाइल साथ पे है ही, तो पॉकेट में रखने की जगह सामने लगा लिए, बस थोड़ी बहुत बात करते रहे, थोड़ा घूमते फिरते बताते भी गए ये ऐसी जगह है, वो ऐसी जगह है। कस्टमर मिल गए, उनके रिव्यूज़ ले लिए। देखिए रेड सिग्नल है, चलिए इस साइड से ले लीजिए, यहाँ से लीजिए। कोई नहीं, थोड़ा सा हम रेड सिग्नल में चले गए थे तो घूम के अभी इस साइड से आ गए। मैं जॉब ही रहती साइड में, तो जॉब में ये सब अलाउ है नहीं। अगर आप चाहो एक बार में अच्छा बन जाए तो नहीं, वो धीरे धीरे करते इम्प्रूवमेंट होता है। वो धीरे धीरे ही आता है वो। हाँ जी हाँ। अच्छा, नॉर्मल ये जो वीडियो होती है, जैसे अपन वीडियो बनाते कैमरे से, हाँ। सेम यही कंडीशन रहेगी ना? बस सेम ऐसा, और कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है। और कुछ extra। कैमरा रिकॉर्डिंग चालू कर दिए, वीडियो रिकॉर्डिंग, बस ऐप्स रहते हैं, प्ले स्टोर में मिल जाते हैं, वो भी आपको बता दूंगा। VN हो गया, पावर डायरेक्टर हो गया, अच्छा, ये आप डाउनलोड कर लो, देखना भैया। हाँ। उन्हीं से थोड़ा यूट्यूब में वो देख लिए कैसे वो करते हैं, ट्यूटोरियल देख लिए कैसे एडिट करते हैं। आसान है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। हाँ, वो तो खैर धीरे धीरे मैं करूँगा तो वैसे ही आता है। मैं भी क्या एडिटिंग करता हूँ, नॉर्मली करता हूँ, हाई लेवल वाली तो नहीं आती है। नॉर्मली एडिटिंग करता हूँ, वीडियोज़ को जोड़ता हूँ, म्यूज़िक डालता हूँ। हालांकि ये है, सब्सक्राइबर तो है, ज़रूरी है, बेसिक है। हाँ। लेकिन ना जो मेन मैटर करता है वो व्यूज़, कि आपके व्यूज़ कितने आ रहे हैं, व्यूज़ और वीडियो में ऐड कितने चल रहे हैं, वहाँ से अर्निंग होती है। व्यूज से होता है और आपका एड से होता हाँ, है। व्यूज़ ज़्यादा जाएंगे तो ऑब्वियसली एड्स भी उसमें आएंगे, और ऐड जितने आएंगे तो ऐड का पैसा मिलता है। और बाकी ज़्यादा फिर हो जाते तो स्पॉन्सरशिप भी मिलने लगती है, जिसके अपन प्रमोशन करते हैं, तो वहाँ से भी अच्छा पैसा मिलता है। तो अभी आप ये पार्ट टाइम कर रहे हो कि मतलब फुल टाइम करते हो? फुल टाइम। चलिए बढ़िया है, ओके, थैंक यू भैया। कितना हो गया? 62 हो गया। ऑनलाइन करेंगे? जैसा बोला ऑनलाइन कर देता हूँ। ऑनलाइन कर दीजिए आप। ठीक। THUNDER ग्रोथ करेंगे। ओके सर, आपसे मिलकर खुशी हुई। ओके, मुझे भी वैसे अच्छा लगा बिल्कुल। और मैं भी ट्राई वानी करता हूँ सर इसके। पानी पियोगे? मैं पानी पिलाऊँ? हाँ सर, मुझे एक बॉटल दे दीजिए पानी, क्योंकि मेरे पास अच्छा खत्म नहीं बिल्कुल, बस 2 मिनट रुकना। हाँ। ये बॉटल है सर मेरे पास। अच्छा इस पे दे दीजिए। अच्छा, ओके। कोई दिक्कत नहीं सर। ओके, आपका एक और ऑर्डर आ गया। पटेल नगर, सोहागी। गौतम नगर। जब आप डालना उस पर जब भी, तो मेरे चैनल में लिंक भेजना, ठीक है? मैं अभी सब्सक्राइब करूँगा और करवाऊँगा भी बाकियों से, ठीक? ओके, थैंक यू सो मच। ओके, वेलकम। ठीक है, मैं चलता हूँ। ओके, थैंक यू। ओके, थैंक यू। तो भाई गया था मैं बाइक डालने, फिर एक और रैपिडो वाले भैया थे, वो काफ़ी मतलब इंटरेस्टेड थे यूट्यूब चैनल बनाने में। तो कुछ उन्होंने पूछा, कुछ मैंने बताया, और फिर बस मैं घर आ गया, उन्होंने घर छोड़ दिया मुझे। तो चलिए फिर अभी मिलते हैं। अभी तो शाम को जाऊंगा मैं बाइक उठाने, फिर वो अलग से व्लॉग आएगा। तब तक के लिए सबको टाटा बाय बाय, सी यू ऑल, जय हिंद।